Hey guys, welcome to HH Vlogs. It's हिमांशु झा। आप सभी का नमस्कार मेरे ब्लॉग चैनल में। और अभी लॉकडाउन का समझ सकते हैं, लॉकडाउन 2.0.2 चल रहा है, लेकिन अभी हमारे मार्केट का हाल कुछ ज़्यादा ही ख़राब है। दरभंगा से वो तो आपको पता होगा क्या चल रहा है। डेली न्यूज़ देख रहे कि डेली कोरोना का पेशेंट बढ़ रहा है हमारे सिटी में, तो उस वजह से मैं कुछ ये नहीं ला पा रहा हूँ ब्लॉग। तो मैं इस वजह से सोच रहा था कुछ मैंने सामान मंगाया था फ्लिपकार्ट से, उसका अनबॉक्सिंग वीडियो बनाते हैं। क्योंकि आजकल पबजी का क्रेज़ तो कुछ ज़्यादा ही चल रहा है हमारे जनरेशन में। मैं भी खेलता हूँ बट अभी नहीं खेल रहा हूँ कुछ दिन से। तो आप लोग पबजी खेलते होंगे तो आप लोग कुछ सोचते होंगे कौन सा ईयरफोन अच्छा रहेगा वायरलेस में। तो मैंने अभी एक ऑर्डर किया था रियलमी वायरलेस बड्स। देख सकते हैं रियलमी का ब्रांडिंग आपको मिल सकता है। तो मैं कुछ दिन से यूज़ कर रहा हूँ, मैंने इसका अनबॉक्सिंग कर दिया था, तो मैं कुछ दिन से यूज़ कर रहा हूँ, पबजी भी खेल रहा हूँ। मुझे इसमें से मैं इसका रेटिंग भी बताऊँगा कितना मैं रेटिंग दूंगा इसको। पहले इसमें देख सकते हैं कि इसमें मैग्नेटिक कंट्रोल मिल रहा है, आपको बॉक्स पे लिखा हुआ है 11.2 mm बास बूस्टर ड्राइव मतलब। और इसमें आप एक बार चार्ज करोगे तो 12 आवर तक आपका बैकअप देगा, प्लेबैक और फ्लेक्सिबल है। और 5 पॉइंट ब्लूटूथ अपडेट मिल रहा है आपको 5.0 का। और स्वीट प्रूफ है, वाटर प्रूफ नहीं है, स्वीट प्रूफ मतलब पसीना जो आपकी आएगा गर्दन में खेलने के बाद, पबजी खेलने के बाद, या आपके एक्सरसाइज करने के बाद, आप एक डेली एक्सरसाइज करते हो तो आप यूज़ करके सुन के मिलते हो। तो चलिए इसके अंदर देखते हैं क्या क्या हमें मिलता है। पहले इसको खोलते हैं। जैसे ही खोलते हैं इसको तो इसके अंदर हमें इसका मेन पार्ट मिल जाता है, ये बर्ड्स इसके। और बर्ड्स के इधर यहाँ पे आपको एक ये मिल जाता है, यहाँ से आप खोल सकते हो कि इसको और खोल के क्या अंदर है। इसके अंदर जैसे ही आप खोलोगे इसके अंदर एक मिनी बॉक्स मिलेगा। बॉक्स में आपको एक यूएसबी चार्जर मिल जाएगा, यूएसबी, जिससे आप इसको चार्ज कर सकते हो। ओरिजिनल इसका है रियलमी का, इसमें ब्रांडिंग भी दे दिया है, यहाँ पे रियलमी का ब्रांडिंग भी है। इसको साइड रखते हैं और इसके अंदर और क्या क्या है देखते हैं। इसके अंदर आपको एक 4 ये एक्स्ट्रा मिल रहा है इसमें लगाने के लिए। यहाँ पे 4 आपको एक एक्स्ट्रा मिल रहा है, इसको भी साइड रखते हुए और देखते हैं इसमें क्या मिल रहा है हमें। और इसमें आपको एक ये बुक मिल रहा है जिसको आप पढ़ के देख सकते हैं, जिसको आप पढ़ सकते हैं कैसे क्या यूज़ करना है। ऐसे कोई हार्ड भी यूज़ नहीं है, इसमें आपको ये मिल जाता है। हाँ, कनेक्शन, और इसका कनेक्शन यूज 10 मीटर है और बैटरी कैपेसिटी 110 mAh पावर है, बैटरी लाइफ 2 आवर है। हाँ, आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो इसको आप। इसको मैं इसका डाल दूंगा, पढ़ना हुआ तो आप ऑनलाइन देख सकते हो इसको। और ये रहा हमारा रियलमी बड्स, डालते हुए देख सकते हैं ऐसा क्या फ्लेक्सिबल है और मैग्नेटिक भी है। तो मैं इसको 10 दिन से यूज़ कर रहा हूँ, लगभग 1 हफ्ता से यूज़ कर रहा हूँ। तो मुझे इसका और रिव्यू 10 में से मैं इसको 8 रेटिंग दूंगा कि उसके बैटरी पावर की वजह से और इसके आवाज़ की वजह से बेस इसका बहुत अच्छा है। और ये मतलब आप जैसे ही इसको खोलोगे, जैसे मैग्नेट को हटाओगे, ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा एक बार कनेक्ट करने के बाद। चलिए इसका आप ये देख सकते हो बॉक्स सब है। चलिए इसका आप कुछ सिनेमैटिक शॉट्स भी देख लो। और हमारी वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। और इसका मैं गिवे भी करूँगा, सोच रहा हूँ गिवे करने का, लेकिन अभी नहीं, कुछ 1000 से पे करूँगा, अभी नहीं करना है। सब गिवे कुछ दिन यूज़ करूँगा, लेकिन गिवे जैसे बात कर रहा हूँ तो हमारा नेक्स्ट वीडियो हो सकता है कि किसी गिवे टॉपिक पे। तो स्टे ट्यून विद अस। एंड अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।